हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये एस्कोरिलेलेस है और इसका काम है खांसी को जड़ से ख़त्म करना। ये बहुत अच्छा खांसी में काम करता है। इसमें लीवोसल्ब्यूटामॉल, एमरोक्सोल और गायफेंसिन साल्ट पाया जाता है और ये बहुत अच्छा खांसी के लिए दवा है। आप देख सकते हैं थोड़ा महंगा पड़ेगा, 129 रुपये MRP है इसका, तो इसीलिए थोड़ा महंगा पड़ेगा। बाकी ये खांसी के लिए बहुत ही अच्छा दवा है। आप इसको एडल्ट के डोज के अनुसार ले सकते हैं। एडल्ट में डोज है 10 ml सुबह, 10 ml शाम, और ज़्यादातर इसको डॉक्टर के अकॉर्डिंग ही लें, बिना डॉक्टर के अकॉर्डिंग इसको ना लें। धन्यवाद।